Welcome all of you. Today we start with the chapter 11, that is If I Were You, from your Beehive section. And with this chapter, we complete the entire course of 9th standard. But before that, let me tell you that please go through all the chapters, and if any queries, you can, of course, give a call, WhatsApp, choice is yours, but get it clear. So let's start with this short thriller, I would say. If I Were You. Gerard lives alone in a lonely cottage. अकेला रहता है ये. An intruder. बिन बुलाए कोई टपक पड़े या बिना इन्फॉर्म किए जब कोई आ जाए, you can say the one who is interfering. तो इंट्रूडर मतलब एन इंटरफियर, बट यो अचानक से किसी के घर में आ जाना बिना बताए. So an intruder who is a criminal enters the cottage of Gerard. So enters his cottage. इंटेंशन क्या है उस क्रिमिनल का कि भाई जेरार्ड का खून करे और फिर उसकी जगह ले ले, टेक हिज आइडेंटिटी. लेट्स सी इफ ही सक्सीड्स और नॉट. नाउ हियर आर फ्यू वर्ड्स ऑन दिस साइड गिवन. यहाँ पे मीनिंग्स है राइट हैंड साइड. मैच करने हैं तुम्हें. सो दिस वर्क यू आर गोइंग टू डू, एंड एनी पार्ट दैट यू आर नॉट अंडरस्टूड प्रॉपर्ली और एनी मीनिंग, यहाँ पे कोई वर्ड नहीं पता चल रहा, क्या कैसे कुछ मैच करे, we will, I'll support you. So first, I'll just give you an example, like cultured, मतलब full of manners, discipline, so उसको हम कहेंगे cultured human being. तो यहाँ पे word है sophisticated and well mannered. Then the C, inflection, मतलब कि जब say that if your mother or father gets angry, तो anger में कभी सिर्फ देखते ही रहेंगे, लेकिन जब एंगर में when they shout at you, तो वो आवाज ऊंची हो जाना, that is called inflection, the tone of voice. कभी शांति से बात कर रहे हैं तो वही आवाज धीरे हो जाएगी, again inflection. So that's called here a tone of voice, and many such you can say are written over here. So just find it out, right? And we move on to the thriller. यहाँ पे एक्सप्लेनेशन बहुत ही इजी वर्ड्स में मैंने प्रोवाइड किया है. सीन है एक छोटा सा कॉटेज है, यहाँ पे इंटीरियर ऑफ अ स्मॉल कॉटेज. कॉटेज के अंदर का पूरा सीन बताया गया है. देयर इज एन एंट्रेंस बैक राइट विच में बी कर्टन, और स्टेज पे बताया गया है कि बैक से राइट में एंट्रेंस है, लेकिन वहां पे कर्टन लगाया गया है. अनदर डोर टू द लेफ्ट मस्ट बी ए प्रैक्टिकल डोर. ऐसे सोच रहे हैं प्रैक्टिकल डोर मतलब बार बार यूज करना, तो और एक दरवाजा है लेफ्ट में जो प्रैक्टिकल डोर है. Furniture is simple, consisting of a small table towards the left, a chair or two in the room, a divan मतलब settee जिसे कहते हैं, rather upstage on the right. On the table is a telephone. When the curtain rises, Gerard is standing by the table making a phone call. अब Gerard phone कर रहा है, जब curtain rise हो रहा है तो हम ये scene देख रहे हैं. He is of medium height, wearing horn rimmed glass, मतलब गांधी जी वाले जो horn rim round पतली सी उसकी frame. So horn rimmed glasses. He's dressed in a lounge suit and a great coat. बड़ा सा कोट पहना हुआ है. His voice is cultured, full of manners. Let's see. तो ये जो बताया गया है मैंने अभी भी रीड किया in simple words, right? Now, जो भी ब्लैक में होगा यहाँ पे, like ये जो बताया गया है, that is always will be a part of your textbook. और उसके बाद जो रेस्ट सेक्शन में बताया जाएगा दैट विल बी द वर्ड्स दैट वी हैव ट्राइड टू प्रोवाइड यू इन अ सिंपल फॉर्म टू अंडरस्टैंड इट. अब जेरार्ड, वेल टेल हिम टू गिव मी अ कॉल डायरेक्टली. आई मस्ट नो. यस, आई एक्सपेक्ट आई स्टिल बी देयर, बट यू मस्टंट काउंट ऑन दैट. मीन्स यू डोंट डिपेंड ऑन इट. इन अबाउट 10 minutes टाइम. राइट हो. गुड बाय. He puts down the phone, goes to the divan on the left, where there is a traveling bag, and starts packing. अब ये फोन पे कुछ बात कर रहा है कि हाँ भाई 10 मिनट में, in about 10 minutes time I'll be there and goodbye and right ho and all. और फिर बताया जाता है कि वो फोन रख रहा है. He goes towards the divan, that is settee, बैठने के लिए जो रखी जाती है, या डे टाइम just lie down for few minutes, and that is divan on the left where there is a traveling bag. अब दीवान के ऊपर एक traveling bag रखी है. He starts packing.
एंड जब वो पैकिंग कर रहा है तो उसी की तरह उसी के हाइट वाला सिमिलर एक आदमी एकदम से हु इज कॉल्ड एन इंट्रूडर, वो एकदम से घर में घुस आता है. ही इज वेरी मच सिमिलर इन बिल्ड, मतलब हाइट, बॉडी एंड ऑल टू जेरार्ड. एंटर्स फ्रॉम द राइट साइलेंटली, रिवॉल्वर इन हिज हैंड. He's flashily dressed. Flashily मतलब एकदम चमक दमक, not very चमक दमक, but जैसे एकदम attractive कपड़े पहने हुए हैं. In an overcoat and a soft hat. He bumps accidentally against the table. Bumps मतलब कि एकदम से टकरा जाता है वो टेबल के साथ. And at the sound, Gerard turns quickly. अब जेराड को तो पता नहीं क्यों आया, लेकिन जैसे वो टेबल से टकराया तो आवाज हुई. जेराड पैकिंग कर रहा था, पीछे मुड़ के देखा, राइट? तो नाउ स्टार्ट्स द कम्युनिकेशन. अब जेराड पूछ रहे, ओह वाई दिस अ सरप्राइज, मतलब ये तो एकदम सरप्राइज है, अचानक से कैसे आ गए? इंट्रोडर कहता है, आई एम ग्लैड यू आर प्लीज टू सी मी, मीन्स यू आर हैप्पी टू सी मी. आई एम glad. I don't think you'll be pleased for long. Put those paws up. हाथ ऊपर कर दो. These are called paws. तो हाथ ऊपर करो, paws ऊपर कर दो. And मुझे नहीं लगता कि अभी तो तुम खुश हो, लेकिन थोड़े टाइम के बाद दुखी हो जाओगे. ऐसा कुछ मैं करने वाला हूं तुमसे. This is all very melodramatic. अब ये जो जेराड है वो कहते हैं कि मुझे लगता है कि तुम ज्यादा ड्रामेटिक हो अपने बिहेवियर में, तुम कुछ खास नेचुरल नहीं हो. यू आर नॉट ओरिजिनल परहैप्स, बट. तो यहाँ पे मैंने मीनिंग्स भी दिए हुए हैं इन ब्लू. इंट्रोडर, ट्राइंग टू बी काम, राइट. एंड मतलब so यहाँ पे ही सेइंग, ओह यू आर ट्राइंग टू बी काम एंड ऑल दोस थिंग्स. तो ज्यादा होशियारी दिखाने की जरूरत नहीं है. अपने आप को शांत बता रहे हो, मेरे हाथ में पिस्टल है फिर भी तुम डरे नहीं. नाउ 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 कम आउट ऑफ ऑल दिस थिंग्स, सेज द इंट्रोडर. नॉन चैलेंज इज योर वर्ड आई थिंक. अब जेराड कहता है, ओ देखो जैसे यहाँ पे एंड ओ, तो वो एक और वर्ड बोलना चाहता था लेकिन उसको वो वर्ड नहीं मिल रहा था कि भाई कि मैं क्या बोलूं, कि भाई तुम बहुत ही काम बनने की कोशिश करो, शांत दिखाने की कोशिश करो अपने आप को. एंड ओ, तो जेराड उसको हेल्प करा कि ठीक है तुम्हारा दूसरा वर्ड नॉन चैलेंज ही होगा. नॉन चैलेंज मीन्स नॉट शोइंग एनी इंटरेस्ट. तो इंट्रोडर जेराड को वही कह रहा है कि मेरे हाथ में पिस्टल है और तुम इंटरेस्ट या एंथुजियाज्म या डर, एंजाइटी कुछ नहीं दिखा रहे. यू आर सो काम. इंट्रोडर, थैंक्स अ लॉट फॉर हेल्पिंग मी विद दैट वर्ड, बट यू विल सून स्टॉप बीइंग स्मार्ट. इंट्रोडर कहा, ठीक है, अब थोड़ी देर में तुम्हारी स्मार्टनेस सब निकल जाएगी. आई मेक यू क्रॉल, अपने घुटनों पे आ जाओगे, भीख मांगोगे अपनी लाइफ के लिए. आई वॉन्ट टू नो फ्यू थिंग्स. सी चलो, तो मुझे एक तो पहले थोड़ी बहुत बातें बता दो तुम्हारे लाइफ के बारे में. मैं क्वेश्चन पूछूंगा, तुम फटाफट जवाब दे दो. जेराड, एनीथिंग यू लाइक, मतलब तुम्हें जो चाहिए हो सब कुछ बताऊंगा. आई नो ऑल द आंसर्स, बट बिफोर वी बिगिन आई शुड लाइक टू चेंज माई पोजिशन. यू मे बी कंफर्टेबल बट आई एम नॉट. जेराड कहता है, ठीक है तुम क्वेश्चन पूछते जाओ, आंसर्स तो मुझे सब पता ही होंगे. अब ये करते हैं, मैं यहाँ पे कंफर्टेबल नहीं हूं, तुम होगे, आई डोंट नो, बट मुझे अपनी पोजीशन चेंज करनी है, बाद में ही मैं तुम्हें जवाब दूंगा. तो इंट्रो ने कहा, ठीक है सिट डाउन दे, ज्यादा अभी फनी बनने की जरूरत नहीं है. अब मोशन टू अ चेयर, मतलब वो चेयर की तरफ मूव हो रहा है. फिर ही सिट्स डाउन ऑन द दीवान बाय द बैग. नाउ देन वी विल हैव अ नाइस टॉक अबाउट योरसेल्फ. चलो अब तुम्हारे बारे में कुछ बताओ, सेड द इंट्रूडर. जेराड, एट लास्ट सिंपैथेटिक ऑडियंस, मतलब आज तक मेरी बात कोई सुनता ही नहीं था, ऑडियंस कोई मिल नहीं रही थी मेरी लाइफ स्टोरी सुनने के लिए. थैंक गॉड कोई तो आया मेरी लाइफ में जो मेरी लाइफ से इंटरेस्टेड हो. आई विल टेल यू द स्टोरी ऑफ माई लाइफ. हाउ एज अ चाइल्ड आई वाज स्टोलन बाय द जिप्सीज. अब वो स्टोरी बता रहा है कि जब मैं छोटा था तो मुझे जिप्सीज, मतलब नोमैडिक पीपल, मतलब आदिवासी हमारी भाषा में अगर हम कहें तो, जो एक जगह पे टिक के नहीं रहते, दे आर नोमैडिक्स. दे कीप ऑन मूविंग, ज्यादातर हिली रीजन में या फॉरेस्ट कवर. तो दे आर नोमैडिक पीपल, दे डोंट हैव फिक्स प्लेस ऑफ स्टेइंग. तो कहते हैं मुझे वो लोग उठा के ले गए. और जरूरी नहीं कि ये सारे जंगल वाले ही हाँ हूँ वाले लोग हों. It could be just moving from one place to another and no fixed place for residence. That also we call as gypsies. And why at the age of 32 I find myself in my lonely Essex cottage? How? और वो कहता है, अब देखो, at the age of 32 I am lonely living in this Essex cottage. How? अब वो कंटिन्यू करने जा रहा है लेकिन इंट्रोडर उसको स्टॉप कर देगा. जस्ट सी. Intro, keep it to yourself. Just answer my question. You live here alone?
वेल डू यू? इंट्रूडर कहता है ठीक है तुम्हारी स्टोरी तुम्हारे पास रखो, यू हैव टू जस्ट आंसर माई क्वेश्चन कि तुम इस कॉटेज में अकेले रहते हो, वेल डू यू? जेरार्ड कहते हैं ओह आई एम सो सॉरी, आई थॉट यू वर टेलिंग मी नॉट आस्किंग मी, अ क्वेश्चन ऑफ इन्फ्लेक्शन, टोन अप एंड डाउन, योर वॉइस इज अनफेमिलियर, अनफेमिलियर मतलब तुम्हारी आवाज से पता ही नहीं चलता तुम मुझे क्वेश्चन पूछ रहे हो या फुल स्टॉप वाला सेंटेंस बोल रहे हो, राइट? Gerard says that the way in which the intruder spoke to him made him feel that he was telling him rather than asking, right? That he lived alone or not, rather than asking him if he did live alone. And he added to that the intruder's voice was not proper. It went up and down. मतलब कि अगर मैं क्वेश्चन पूछूं, what's your name? What is your name? And then I came to your house. तो तुम्हें पता ही नहीं चलेगा भाई, ये तो प्रोज की तरह मैं बोल रही, what is your name? And do you live here alone? I think so that, now say this is like a prose, but if I say do you live here alone, this makes a question, this is inflection up and down. So the way you pronounce, the way you have the voice throw, जिस तरह से तुम्हारी आवाज हो अप एंड डाउन होने वाली, जैसे मैंने पहले एग्जांपल दिया, मम्मी पापा कोई भी गुस्सा होते हो तो बेटा क्यों ये नहीं किया, मैं बहुत गुस्से में बात कर रही हूं तुमसे, यू विल स्टार्ट लाफिंग एंड यू विल रन आउट ऑफ द हाउस, अगेन कुछ धमा चकड़े मचा के आ जाओगे, मम्मी फिर उसी टोन में गुस्सा कर रही। लेकिन अगर मम्मी डांट फटकार के ये ऊंची आवाज में पूरी सोसाइटी सुने वैसा गुस्सा करे, दैट इज द इन्फ्लेक्शन ऑफ दैट वॉइस गोइंग अप, राइट? तो जेराड को लगा, वो उसको कह रहे अरे भैया मुझे तो ये लगा कि तुम मुझे कुछ कह रहे हो कि मैं यहाँ पे अकेला रहता हूं, तुम क्वेश्चन पूछ रहे हो तो पता ही नहीं चला तुम्हारी आवाज से। इंट्रोडक्ट अब थोड़ा प्रेशराइज करके, डू यू लिव हियर अलोन, राइट? अब आवाज थोड़ी ऊंची जा रही है उसकी। जेराड, एंड इफ आई डोंट आंसर? इंट्रोडक्ट कहा ओह यू हैव गॉट इनफ सेंस नॉट टू वांट टू गेट हर्ट। इंट्रोडक्ट कहता है आई थिंक सो, तुम अगर मुझे जवाब नहीं दोगे जैसे जेराड ने उसे कहा कि इफ आई डोंट आंसर, तो इंट्रोडक्ट ने कहा इनफ तुम सेंसिबल हो, अगर जवाब नहीं दोगे तो मारे जाओगे, यू विल बी हर्ट। I think good sense is shown more in the ability to avoid pain than the mere desire to do so. What do you think, Mr. O मतलब oh Mr. I just forgot your name. लेकिन इंट्रूडर ने तो अब तक नाम बताया ही नहीं था। तो Gerard spoke intelligently and replied that his good sense reflected in his ability to avoid pain than the mere desire to avoid it. मतलब जेरार्ड कहता है भाई सेंसिबिलिटी तो इसी में है कि मैं पेन वाली कोई भी चीज को अवॉइड करूं, मतलब कि मैं तुम्हारे सारे सवालों का जवाब दूंगा। He asked the intruder about his opinion कि भाई क्यों आए हो हमारे यहाँ, और फिर उसको बुलाने लगा with his name and addressed him as Mr. O to indicate that he wanted to know his name. Never mind my name. इंट्रूडर ने कहा अरे मेरे नाम में क्या रखा है, मेरे नाम के लिए तुम परेशान मत हो, I like yours better, मुझे तुम्हारा नाम ज्यादा पसंद है मिस्टर जेरार्ड। What are your Christian names? मतलब तुम्हारे जैसे हम कहते हैं ना, हमारे 2-3 नाम रखते हैं माँ बाप, एक नाम तो मेन जो स्कूल और बाहर लोगों में जो यूज होता है, और फिर एक घर का दैट पेट नेम भी होगा, लाइक सो मेनी पीपल हैव 2 names 3 names। द इंट्रूडर रिप्लाइड दैट ही डिडंट नो, ही डिड नॉट नो हिज नेम। इंट्रूडर ने कहा जेरार्ड को कि तुम मेरे नाम की परवाह मत करो क्योंकि मुझे तुम्हारा नाम ज्यादा पसंद है। एंड उसने कहा कि तुम्हारा क्रिश्चियन नेम क्या है, मतलब क्रिश्चियन नेम मतलब कि जब नामकरण विधि, हमारे जब हिंदू से नामकरण विधि होती है बच्चे का नाम रखा जाता है, तो वैसे इनमें भी उसी तरह की सिस्टम होती है, तो उसको हम कहते हैं क्रिश्चियन नेम, राइट? तो जेरा ने कहा विंसेंट चार्ल। जेरा रिप्लाई दैट हिज क्रिश्चियन नेम वाज विंसेंट चार्ल। डू यू रन अ कार, मतलब कार चला लेते हो? जेरा सेड नो। इंट्रूडर ओह दैट्स अ लाई, यू आर नॉट डीलिंग विद अ फूल। इंट्रूडर ने कहा अरे भैया ये तो झूठ बोल गए तुम कि तुम कार नहीं चलाते, तुम एक मूर्ख के साथ तो अभी बात नहीं कर रहे। आई एम वेरी स्मार्ट, आई एम एज स्मार्ट एज यू एंड स्मार्टर, मतलब तुमसे स्मार्ट मैं ज्यादा हूं थोड़ा। एंड आई नो यू रन अ कार, बेटर बी केयरफुल वाइज गाय, चतुर आदमी, ध्यान रखना दूसरी बार जब जवाब दो सारे तो ऑनेस्टी वाले। आई यू अमेरिकन और इज दैट मेयरली अ क्लेवर इमिटेशन? जेरार्ड कहता भैया तुम अमेरिकन हो या सिर्फ इमिटेट कर रहे हो अमेरिकन लैंग्वेज को? लिसन दिस गाय इज नॉट अ टॉय। इंट्रूडर को कोई उसमें इंटरेस्ट नहीं था टेढ़ी मेढ़ी बातों में,
उसने कहा देखो ये जो गन है इट्स नॉट अ टॉय, लिसन आई कैन हर्ट यू विदाउट किलिंग यू, बिना तुम्हें मारे मैं तुम्हें पेन दे सकता हूं, और आंसर्स तो मैं ले ही लूंगा तुमसे, आई स्टिल गेट माई आंसर्स। जेरन ऑफ कोर्स इफ यू पुट इट लाइक दैट आई बी ग्लैड टू हेल्प यू। जेरन ने कहा ठीक है मैं तुम्हें सपोर्ट करूंगा, आई डू हैव अ कार एंड इट्स इन द गराज राउंड द कॉर्नर, तो पास में ही एक गराज है वहां पे रखी है। दिस बेटर, डू पीपल ऑफन कम आउट हियर? इंट्रूडर ने पूछा क्या? काफी अच्छा जवाब दिया, गुड, बी ऑनेस्ट विथ मी, और यहाँ पे लोग आते जाते रहते हैं काफी लोग। जेरन ने कहा हार्डली, मतलब वेरी रेयरली, सरप्राइजिंगली फ्यू पीपल टेक द ट्रबल टू विजिट मी। फिर भी सरप्राइज ये है कि थोड़े बहुत लोग फिर भी आ जाते हैं मेरे घर पे। और वो कौन है? देयर इज अ बेकर, मतलब ब्रेड वाला, ग्रीन ग्रोसर ऑफ कोर्स सब्जी वाले, अ मिल्कमैन क्वाइट चार्मिंग एंड बट नो वन सो इंटरेस्टिंग एज योरसेल्फ, लेकिन तुम्हारे जितना इंटरेस्टिंग आज तक कोई नहीं आया। आई हैपन टू नो दैट यू नेवर सी ट्रेस पीपल। अब इंट्रूडर ने कहा कि मुझे लग रहा है कि तुम ज्यादातर ट्रेस पीपल को मिलते नहीं हो। ट्रेड पीपल मतलब कि जो ट्रेडिंग करते हैं, सामान बेचने आते हैं जाते हैं। यू सीम टू हैव टेकन अ ग्रेट अमाउंट ऑफ ट्रबल। कंसिडरेबल मतलब ग्रेट, मतलब बहुत। तुमने तो बहुत ट्रबल लिया है मेरे लाइफ के बारे में जानने में, जेरार्ड ने पूछा। कहा सिंस यू नो सो मच अबाउट मी वोंट यू टेल मी समथिंग अबाउट योरसेल्फ, यू हैव बीन सो मॉडेस्ट। तुम तो बहुत अच्छी तरह से शांति से बात कर रहे हो, क्वेश्चन पे क्वेश्चन पूछ रहे हो, लेकिन तुम्हें मेरे लाइफ के बारे में काफी पता है, मुझे तुम्हारे लाइफ के बारे में क्या बताओगे तुम? इंट्रोडक्टर, I could tell you plenty. You think you are smart, but I'm the top of the class around you. अरे क्या तुम्हें ये लग रहा है कि तुम स्मार्ट हो? इस पूरे बड़े इस एरिया में मुझसे स्मार्ट कोई नहीं। I have got brains and I use them. मेरे पास दिमाग है और मैं उसे यूज करता हूँ। That's how I got where I am. इसी तरह से मैं यहाँ आ टपका जहां मैं आया हूँ और खड़ा हूँ। And where precisely have you got? I didn't require a great brain to break into my little cottage. अब जेरा ने कहा अच्छा तो तुम्हारी अकल को यूज करके तुम कहां पे लैंड हुए? इट डिडंट रिक्वायर ग्रेट ब्रेन, मेरे छोटे से कॉटेज तक पहुंचने के लिए दिमाग इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं है। When you know why I have broken into your little cottage, you'll be surprised. And it won't be a good surprise, it won't be a happy surprise, it won't be a pleasant surprise. इंट्रूडर ने कहा देखो अब मैं रीजन बताने जा रहा हूं कि मैं क्यों यहाँ पे आया। जब पता चलेगा तो ये सरप्राइज अच्छी वाली नहीं होगी तुम्हारे लिए। With you figuring so largely in it, that is understandable. By the way, what particular type of crime do you embrace? Means, are you into or aren't you a specialist? अब Gerard replied that by seeing the intruder's behavior, he knew that his reason for entering was in the house would be shocking. जेरा ने कहा देखो जिस तरह से तुम बिहेव कर रहे हो, तुम जैसे मेरे घर में चोरी छिपे एंट्री मार ली, हाथ में गन है, पिस्टल है, पता चली गया कि तुम्हारा यहाँ आने का रीजन कुछ अच्छा तो होगा ही नहीं, वैसे भी इट वुड बी शॉकिंग। फिर उसने कहा कि बताओ तो सही कि तुम किस टाइप के एम्ब्रेज मतलब यू आर एक्सेप्टिंग विद टाइप ऑफ क्राइम, कौन सी लाइन में तुम क्राइम करते हो, जैसे चोरी चपाटी, खून एंड अलग अलग टाइप के क्राइम होते हैं, तो किसमें तुम स्पेशलाइजेशन तुमने किसमें किया? माय स्पेशलिटी ज्वेल रॉबरी एंड योर कार विल डू मी अ ट्रीट। अब तुम्हारी कार मुझे हेल्प करेगी। इट्स सर्टेनली डैंडी बस, डैंडी बस मतलब लाल नीली पीली। I'm afraid jewels are few and far between in the wilds of Essex. जरा ने कहा अरे भैया ज्वेल्स भूल जाओ, तुम ज्वेलरी रॉब करते हो ना, तो इस एरिया में तुम्हें नहीं मिलेगी ज्वेलरी। यहाँ क्या ये पूरा इतना फॉरेस्ट कवर जैसा है कि यहाँ पे तुम्हें ज्वेलरी मिलेगी नहीं। इंट्रोडर का इसलिए तो मैं कहता हूँ कि इतनी वाइल्ड ऑफ एसेक्स मतलब ये जगह इतनी शांति वाली है कि यहाँ पे पुलिस भी नहीं आएगी, इसलिए मैं यहाँ पे आया हूँ। आई कैन रिटायर, मैं यहीं पे रहूंगा नाइसली फॉर लिटिल वाइल। यू मीन टू लिव विथ मी, मतलब क्या तुम मेरे साथ रहोगे? अ ट्रिफल सडन इजंट इट, मतलब ये कुछ ज्यादा सडनली नहीं हुआ ये सब। यू हैव नॉट बीन इनवाइटेड, तुम्हें मैंने इनवाइट नहीं किया है। इंट्रोडर, यू वोंट बी हियर लॉन्ग सो आई डिडंट ट्रबल टू आस्क। इंट्रोडर का अरे तुम कहाँ रहने वाले हो तुम्हारे खुद के घर में लंबे समय तक, इसलिए मैंने सोचा मैं तुम्हें पूछूं ही नहीं कि मैं यहाँ रहूं या ना रहूं, अब से तो मैं ही रहने वाला हूँ यहाँ पे। You will not be here. What do you mean? Now this is shocking. Intro ने कहा this is a big surprise. I'm going to kill you. जरा ने कहा
A little harsh, isn't it? तुम कुछ harsh हो रहे हो, cruel हो रहे हो, aren't you? Hey, I'll be sorry to do it. With heavy taunt, with heavy sarcasm, इंट्रूडर ने कहा, ये मतलब yes, I'll be but very sad to do it, but I have to do it क्योंकि मुझे पुलिस से बचना है. I have taken a fancy to you, but it's just got to be done. मतलब ठीक है, तुम मुझे पसंद हो, बट मुझे ये करना पड़ेगा, तुम्हारा खून करना ही होगा. Why add murder to your other crimes? It's a grave step you are taking. जरा ने कहा, भैया क्यों अपने इतने सारे चोरियों के इल्जाम के ऊपर और एक मर्डर का इल्जाम लगाना चाहते हो तुम खुद पे? क्यों इतना बड़ा खराब स्टेप, सीवियर, सीरियस या ग्रेव स्टेप लेने जा रहे हो तुम? इट्स अ ग्रेव स्टेप यू आर टेकिंग. इंटरप्ट, आई एम नॉट टेकिंग इट फॉर फन. मैं मजाक नहीं कर रहा और मजे के लिए भी नहीं कर रहा. आई हैव बीन हंटेड लॉन्ग इनफ. पुलिस कब से मेरे पीछे पड़ी है. आई एम वांटेड फॉर मर्डर ऑलरेडी. ऑलरेडी मैं एक खून कर चुका हूं. एंड दे कांट हैंग मी ट्वाइस. और 2 बार तो हैंग करेंगे नहीं. और 4 खून के लिए 4 बार मुझे फांसी की सजा नहीं होगी. तो एक कर चुका हूं, पकड़ा जाऊंगा तो भी फांसी की सजा मिलेगी. तुम्हें मार के यहाँ पे रहने लगूंगा तो शायद ना पकड़ा जाऊं, राइट? और अगर पकड़ा गया फिर भी 2 खून के लिए एक ही बार फांसी. यू आर प्लानिंग अ ग्रेटिशियस डबल. ये तो कुछ बहुत ही बड़ा क्राइम यू आर गोइंग टू डू, सो टू स्पीक. एडमिटेड यू हैव नथिंग टू लूज, बट व्हाट हैव यू टू गेन. कहा ठीक है. जरा ने कहा, एडमिटेड कि तुमने बता दिया कि तुम्हारे लिए खोने के लिए कुछ है ही नहीं, लेकिन मुझे मार के तुम्हें मिलेगा क्या, राइट? एंड ग्रेटिट्यूड डबल मतलब to do anything but without any reason. Intruder, I have got freedom to gain. Intruder का, अरे तुम्हें मार के क्या मिलेगा मुझे? I have got freedom to gain. मुझे फ्रीडम मिलेगी. मुझे चोरी छुपे भागना नहीं पड़ेगा बार बार. As for myself, I am a poor hunted rat. देखो पुलिस पड़ी है मेरे पीछे. As Vincent Charles Gerard, I am free to go places and do nothing. लेकिन अगर मैं तुम बन जाऊं, तुम्हें मार के तुम्हारी जगह ले लूं, क्योंकि हाइट एंड बहुत सारी आदतें तो मैं पिकअप कर ली है तुमसे. हाइट वाइट दूर से देखने में तुम्हारे जैसा ही हूं, और काफी लोग तुमसे तो मिलते नहीं, तो तुम्हें पता है, उनको तो पता भी नहीं जेराड एग्जैक्टली कैसे दिखता है. बहुत कम लोग तुम्हें मिलते हैं. तो तुम्हारी जगह ले लूंगा तो मैं फ्रीली घूम पाऊंगा एंड डू नथिंग इन लाइफ. आई कैन ईट वेल एंड स्लीप वेल एंड विदाउट हैविंग टू बी रेडी टू बीट इट एट द साइट ऑफ अ कॉप. बीट इट मतलब भागना, और फियर में रहना नहीं पड़ेगा पुलिस के, भागना नहीं पड़ेगा रोज रोज. सो एज आई टोल्ड यू, बीट मतलब टू लीव इमीडिएटली, मतलब जैसे चोर पुलिस को देखा और भागा चोर. जेराड, in most melodramas, villain is foolish enough to delay his killing long enough to be frustrated. You are मत lucky हो. जेराड ने कहा, देखो बहुत सारे मेलोड्रामेटिक प्लेज होते हैं, नाटक होते हैं, मूवीज होती है, हमेशा विलेन एकदम मूर्ख रहता है और वो सामने वाले को मारना डिले ही करता रहता है, और फिर लास्ट में पछतावा होता है, उसे फ्रस्ट्रेट हो जाता है कि हाय मैंने पहले मार दिया होता तो इसे, राइट? क्योंकि बाद में तो फुलिश आदमी पकड़ा जाता है. मूवीज में ऐसे ही होता है, मेलोड्रामेटिक मूवीज एंड प्लेज में. बट आई थिंक सो यू आर मस्ट लकी हो. लेकिन तुम लकी हो मुझे लग रहा है. आई एम ओके, आई गॉट अ रीजन फॉर एवरीथिंग. आई एम गोइंग टू बी विंसेंट चार्ल्स जेरार्ड. अब वो उसकी स्टोरी बता रहा है कि मैं क्यों यहाँ पे आया हूँ, क्यों तुम्हें मारूंगा. सी, आई गॉट टू नो व्हाट ही टॉक्स लाइक. अब मुझे ये पता करना है तुमसे बात करके तो कि तुम कैसे बात करते हो. तो मैं दूसरों के साथ ऐसे बात करूं तुम्हारी तरह. नाउ आई नो दैट पॉश स्टफ कम्स इजी. यस, ओके, यू नो, रिस्पेक्ट, मैनर्स, उससे जो बात करते हैं तो उसको कहते हैं पॉश स्टफ. और जो स्टाइल में चलना, वेरी मच कल्चर्ड, वेल मैनर्ड, डिसिप्लिन, तो उसको हम कहेंगे पॉश स्टफ. तो उसने कहा, नाउ आई नो, तुमसे मिलने के बाद इतनी देर से मैं बात कर रहा हूं तो पता चल गया कि ये जो तुम्हारा पॉश स्टफ है वो बहुत इजी है. दिस इज मिस्टर वी सी जेरार्ड स्पीकिंग. अब वो जेरार्ड को कॉपी कर रहा है, पेंटोमाइम और फोन उठा के. दिस इज मिस्टर वी सी जेरार्ड स्पीकिंग एंड दैट्स नॉट ऑल. नाउ ही स्टैंड्स अप. गेट अप अ मिनट. जेरार्ड बेचारा खड़ा हो जाता है. नाउ टेक अ लुक एट मी. उसने कहा, देखो बोलना तो तुम्हारे जैसा आ गया मुझे, अब खड़े हो जाओ. दोनों पास पास खड़े, हाइट तो मोरलेस सेम है. जेरार्ड, यू आर नॉट पर्टिकुलरली डेकोरेटिव. जेरार्ड ने कहा, अरे तुम ज्यादा अट्रैक्टिव नहीं हो, मतलब डेकोरेटिव नहीं हो. एंड इंट्रूडर, नॉट, नो, वेल दैट गोज फॉर यू टू.
I only do wear specs like yours and I'll be enough like you to get away with it. देखो हाइट सेम है, बॉडी सेम है, स्पेक्स तुम्हारे जैसे पहन लूंगा, हो गया अट्रैक्टिव और तुम्हारे जैसे ही दिखूंगा. What about your clothes? They will let you down if you are not careful. अरे कपड़ों का क्या, पकड़े जाओगे तो कपड़ों से भी तुम पकड़े जाओगे. इंटरव्यू का ओह दैट्स ऑल राइट, योर्स विल फिट मी फाइन, क्योंकि दोनों की बॉडी दैट वाज नियरली सिमिलर. उसने कहा तुम्हारे कपड़े पहन लूंगा. जेरा ने कहा भैया वाह दिस इज एक्सट्रीमली इंटरेस्टिंग बट यू सीम टू मिस द पॉइंट ऑफ माय रिमार्क. सुनो मैंने क्या कहा, तुमने ठीक से सुना नहीं. मैंने क्या कहा, आई सेड यू आर लकियर देन मोस्ट मेलोड्रामेटिक विलन, कि तुम दूसरे विलन से लकी हो. इट वॉज नॉट अ ट्रिब्यूट टू इंटेलिजेंस, यू वोंट किल मी फॉर गुड रीजन. उसे कहा ये मैं तुम्हारी वाह वाह नहीं कर रहा कि तुम बहुत इंटेलिजेंट हो. अब मैं जो बताने जा रहा हूं सुनो कि तुम मुझे क्यों नहीं मारोगे. इंट्रो सो दैट्स व्हाट यू थिंक. इंट्रो ने कहा ओह तुम ये सोचते हो कि मैं तुम्हें नहीं मारूंगा, मैं तो मारने वाला हूं तुम्हें. यू विल लेट मी गो एंड थैंक गॉड यू डिडंट शूट सूनर. जेरा ने कहा थैंक गॉड तुमने मेरा खून पहले नहीं किया, अब पहले मेरी स्टोरी सुनो. राइट, कम ऑन व्हाट्स ऑन योर माइंड, मतलब बता दो तुम्हारे दिमाग में क्या चल रहा है. बेटर बी क्विक, दिस कन्वर्सेशन बोर्स मी, मतलब मुझे बोरिंग लग रहा है बात करना, फटाफट बताओ मैं तुम्हारा खून कर लूं जल्दी से. जेरा सेड योर आइडिया इज टू रन अवे, escape, that is to elude the police by killing me and taking on my place, my identity. इंटू ने कहा यस आई लाइक द आइडिया, हाँ मैं ऐसा ही कुछ करने वाला हूँ, तुम्हारी जगह ले लूंगा मैं तुम्हें मार के. जेरा बट आर यू श्योर इज गोइंग टू हेल्प यू. नाउ लिसन हियर, आई गॉट ऑल दिस प्लान, आई डिड अ जॉब इन टाउन, थिंग्स वेंट रॉन्ग, आई किल्ड अ कॉप, मतलब पुलिस. सिंस देन आई हैव डन नथिंग बट डॉज, तब से बस मैं दौड़ ही रहा हूँ पुलिस से डर के. एंड दिस इज व्हेन डॉजिंग हैज ब्रॉट यू. जेरा ने कहा बाप रे, इतने सारी चोरियां और खून करने के बाद तुम भागे भागे तो भाग के यहां पे आ पहुंचे. माई गॉड दिस इज अ वेरी रॉन्ग प्लेस फॉर यू टू कम. इट ब्रॉट मी टू एल्सबरी, दैट्स वेयर आई सॉ यू इन द कार. अरे आया नहीं था यहाँ पे, मैं तो पहले पहुंचा एल्सबरी, वहां पे मैंने तुम्हें देखा एक कार में. टू अदर पीपल सॉ यू एंड स्टार्टेड टू टॉक, और फिर दो लोग आए तुम्हारे कार के पास, तुमसे बात करने लगे, मैं सुनने लगा. आई लिसन, इट लुक्स लाइक यू आर अ बिट स्ट्रेंज, लगा कि तुम थोड़े स्ट्रेंज हो, काइंड ऑफ अ मिस्ट्री मैन. जेरा अब मिस्ट्री विजय प्रपोज टू एक्सप्लेन. और जेरा ने कहा चलो मैं बता दूं ये सस्पेंस क्या है मेरे बारे में. डिसरिगार्डिंग हिम, मतलब वो सुन ही नहीं रहा था इंट्रूडर. उसके बाद यू फोन योर ऑर्डर्स एंड समटाइम यू गो अवे सडनली कम बैक जस्ट द सेम. इंट्रूडर ने कहा तुम्हारी बात नहीं सुननी है, मेरी सुनो. मैंने तुम्हारे बारे में क्या जाना है कि तुम अपने सारी घर की चीजें ऑर्डर फोन पे ऑर्डर करके मंगवा लेते हो, तुम बहुत कम लोगों से मिलते हो, कम बाहर जाते हो, अचानक से गायब हो जाते हो, फिर अचानक से अपने घर आ भी जाते हो. दोज आर जस्ट द थिंग्स आई वांटेड टू डू, आई वांट टू डू, बस यही मैं भी करूंगा. हियरिंग अबाउट यू वाज वन ऑफ माय लकीस्ट ब्रेक. और मैं तो तुम्हें जानता ही नहीं था यहाँ पे आया तो, लेकिन एल्सबरी में जब लैंड हुआ और तुम्हें और दो लोगों को बात करते हुए सुना, दैट वाज माय लकीस्ट ब्रेक. और फिर मैंने सोचा कि तुम्हें मार के मैं तुम्हारी जगह ले लूं. Gerard, apparently you haven't the intelligence to ask why I am invested in this cloak of mystery. Gerard ने कहा आई थिंक सो तुम में अक्ल नहीं है, इंटेलिजेंस ही है ही नहीं, नहीं तो तुम मुझे पूछ लेते कब के कि भाई मैं ऐसा मिस्टीरियस क्यों हूं. इंट्रो अब उसको शूट करने की तैयारी कर रहा है. As I said before, this conversation bores me. Gerard, don't be a fool. If you shoot, you will hang for sure. If not as yourself, then as Winston Charles. Gerard ने कहा अरे भैया शूट करने के पहले, और उसने कहा ओ मूर्ख आदमी, दैट इज डोंट बी अ फूल, तुम मूर्ख हो, पहले मेरी बात सुन लो, मूर्खामी मत करो. अगर तुम मुझे मार डालोगे तो अगर तुम एज से मिस्टर इंट्रूडर अगर तुम हैंग नहीं होगे तो एज मिस्टर जेरार्ड पुलिस तुम्हें फांसी दे देगी. इंट्रूडर शॉक्ड, व्हाट्स दिस. जेरार्ड समझा रहा है, दिस योर बिग सरप्राइज. जेरार्ड ने कहा अब तुम्हारी बारी चौंकने की, सरप्राइज होने की. I said you wouldn't kill me and I was right. Why do you think I'm here today and gone tomorrow? तुम्हें ऐसे क्यों लग रहा है कि आज यहाँ हूँ कल कहीं पे और हूँ. I never see trace people. जो चीजें बेचने आते हैं उनको मैं कभी मिलता नहीं. You say my habits would suit you. You are a crook. That is, you are a mad person. मेरी आदतें तुम्हें सूट करेगी. It will shoot you and not suit you. Right? Do you think I am a Sunday school teacher? क्या मैं Sunday school teacher हूँ?
द गेम्स अप एज फार एज आई एम कंसर्न। जरा ने कहा मैं कोई सीधा साधा संडे स्कूल टीचर जैसा आदमी नहीं हूँ, मैं भी एक क्रिमिनल हूँ। द गेम्स अप एज फार एज आई एम कंसर्न। थिंग्स वेंट रॉन्ग विथ मी, मेरे साथ भी कुछ गलत हुआ था। आई सेड इट विद बुलेट्स एंड गॉट अवे, मैंने भी गोलियां छोड़ी है पुलिस की तरफ, भाग गया। अनफॉर्चुनेटली दे गॉट वन ऑफ माई मैन, मेरा एक आदमी पकड़ा गया। एंड फाउंड थिंग्स द फूल शुड हैव बर्न्ड, और उस मेरे मूर्ख आदमी को जो चीजें जला देनी थी, वही पेपर या जो भी चीजें थी, वो पुलिस के हाथ में आ गई। टुनाइट आई एम एक्सपेक्टिंग ट्रबल, और आज रात को तकलीफ है, शायद पुलिस आएगी। माई बैग्स पैक्ड रेडी टू क्लियर ऑफ, देखो मेरी बैग भी पड़ी यहाँ पे, पैक्ड ऑफ टू क्लियर ऑफ, दैट इज टू रन अवे फ्रॉम योर, देयर इट इज। फिर वो पॉइंट आउट कर रहा है जरा बैग की तरफ। इंट्रूडर, इज अ बैग ऑल राइट एंड इज अ गन ऑल राइट, व्हाट्स ऑल दिस? इंट्रूडर कहा ठीक है वो बैग है, मेरे हाथ में गन है, व्हाट्स ऑल दिस? दैट्स अ डिस्गाइज आउटफिट। फिर उसको और भी कुछ बता रहा है कि भाई ये सब क्या है। जेराड ने कहा वो डिस्गाइज आउटफिट है, फॉल्स मुस्टैच एंड व्हाट नॉट। नाउ डू यू बिलीव मी? नाउ इंट्रोडर, आई डोंट नो, म्यूजिंगली, मतलब बेचारा कंफ्यूज्ड है, मतलब मुझे नहीं पता मैं क्या तुम पे विश्वास करूं ना करूं। फॉर गॉड्स सेक क्लियर दैट मडल हेड, मडल हेड मतलब टेढ़े मेढ़े जो कंफ्यूजिंग थॉट्स हैं तुम्हारे दिमाग में, क्लियर कर दो उसे। दोनों चलो भाग निकलते हैं, लेट्स गो, कम विथ मी इन द कार, आई कैन यूज यू। इफ यू फाइंड इट्स अ फ्रेम, यू हैव गॉट मी इन द कार एंड यू स्टिल हैव योर गन। अब जरा ने कहा अगर कार में बैठने के बाद तुम्हें लगे कि मैं कुछ गलत कर रहा हूं, तो तुम कार में तुम्हारे हाथ में गन रखो और मुझे शूट कर लेना कार में बैठ के। Gerard requested the intruder to believe his words and accompany him in his car. He added that the intruder could help him escape, and if he felt that Gerard's words were false, he could kill him with his gun. Intruder, yes, maybe you are right. Then don't waste time. Now Gerard goes and picks up hat and bag. Intruder, careful, boss. I'm watching you. Intruder कहा देखो be careful. ये मत समझना कि तुम मुझे ऐसे मूर्ख बना के भाग जाओगे, मैं तुम्हें वॉच कर रहा हूँ। एंड जेराड, आई हैव गॉट अ मैन पोस्टेड ऑन द मेन रोड। जेराड ने कहा भैया मेन रोड पे मेरा एक आदमी मैंने खड़ा रखा है, जैसे पुलिस आएगी वो मुझे एक रिंग करेगा, ही विल रिंग मी अप इफ ही सीज द पुलिस, बट आई डोंट वांट टू लीव, कम ऑन, दे आर आफ्टर अस। उतने में टेलीफोन की घंटी बजती है और जेराड ने कहा अरे दे आर आफ्टर अस, कम ऑन थ्रू योर स्ट्रेट टू द गराज, अरे चलो इस दरवाजे से जाते हैं, ये स्ट्रेट हमें गराज में ले जाएगा। एंड इंट्रूडर, हाउ डू आई नो दैट यू आर टेलिंग द ट्रुथ? इंट्रूडर ने कहा भैया मैं कैसे मान लूं कि तुम झूठ नहीं बोल रहे? ओ डोंट बी अ फूल, राइट? लुक एट योरसेल्फ, लुक फॉर योरसेल्फ। जेराड ओपन डोर, स्टेप्स अवे। फिर जेराड दरवाजा खोल रहा है और थोड़ा पीछे चला जाता है। इंट्रूडर लीव्स फॉरवर्ड टू इंस्पेक्ट। इंट्रूडर ऐसे अंदर आ रहा है देखने के लिए कि भाई क्या है, गरज है या नहीं दूसरी ओर। विथ हिज साइड टुवर्ड्स जेराड बट विद द रिवॉल्वर रेडी। रिवॉल्वर रेडी है इंट्रूडर के हाथ में, लेकिन वो अंदर ऐसे झांक रहा है जो दरवाजा जेराड ने खोला था। एज ही टर्न्स हिज हेड टू सी व्हाट इज देयर ऑन द अदर साइड ऑफ द डोर, जेराड पुशेस हिम। जेराड उसको धक्का मार देता है जोर से। जेराड गिव्स हिम अ पुश इनटू द कबर्ड। वो दरवाजा कबर्ड का था। नॉकिंग द रिवॉल्वर आउट ऑफ हिज हैंड, और उसके हाथ से रिवॉल्वर वो नीचे गिरा देता है। He slams the door, that is, closes the door and locks it, picks up the revolver and goes to the phone, where he stands with the gun pointed at the cupboard door. And he says, pointing towards Gerard. As he turns his head, Gerard pushed him into the cupboard and the gun fell off the intruder's hand. तो अब गन उसके हाथ से नीचे गिर जाती है and he closes the door, locks it and picks up the revolver, walks towards the phone जो घंटी बज रही थी। अभी भी गन कबर्ड की तरफ ही पॉइंटेड है in case the intruder tried to escape. Intruder rattles the door and shouts, दरवाजा खटखटा रहा है, चिल्ला रहा है, let me out of here. And Gerard, hello, yes, speaking. अब वो फोन उठा रहा है, sorry, I can't tell you have, I can't let you have the props in time for rehearsal, कि sorry rehearsal के लिए मैं तुम्हें props नहीं दे पाऊंगा टाइम पे। I have had a spot of bother. Spot of bother में हल्की सी गड़बड़ हो गई है घर में, botheration, quite amusing है, interesting. I think I will put it in my next play. मेरे दूसरे नाटक में मैं इस स्टोरी को डालूंगा. Listen, can you tell a friend the surgeon to come up here at once? You will probably find him in a public bar. और उसने कहा देखो मेरा एक फ्रेंड है सर्जन, मतलब पुलिस में है, यू कैन गो एंड कॉल हिम एट वंस, और तुम उसे पब्लिक बार में वो तुम्हें मिल जाएगा। सो दे गो एंड कॉल द सर्जन टू हथकड़ियां डालने के लिए इंट्रूडर के हाथों में।
So very interesting. It was like a thriller. It was a bit suspense and humor, मजाक उड़ाना, मजा ले सकते हो तुम ऐसे कोई रियलिटी प्ले का तुम्हारे सामने. And with this we end with a course of a nice standard. Still, if anything that you want me to provide video lectures, feel free. Thank you so much. Thank you. If I Were You by Douglas James. If I Were You is a very interesting play with a very surprising end. The play is set in a small cottage in the wilds of Essex in which lives Gerard, a well-educated playwright. He's all set to go somewhere. While he's busy packing his bag, an intruder enters his cottage with a gun in his hand. Gerard welcomes him with confidence. Seeing Gerard to be a nonchalant, he points the gun at Gerard and threatens him. Stop acting smart, man, or I will shoot you. Sit down there and listen to me. The intruder informs him. I'm being chased by the police and I have murdered a policeman. He further says, While I was in the town, I saw you and heard from people that you hardly meet anyone and order your things on phone. Since both of us are of the same height and build, I thought of a plan. I have come here to kill you and live on your identity in this peaceful cottage. The intruder wants to know the details about Gerard before killing him so that he could imitate him well. He inquires about his car and the visitors who come to his house. Gerard is not at all afraid of the intruder and he very calmly answers all the questions in a nonchalant manner. He quickly conceives a false story to dodge the intruder and save his own life. He tells the intruder, I too am a murderer and the police have evidence against me. If you steal my identity, even then you would be chased by the police. He further reveals, I am carrying false mustaches so that I can disguise myself and hide from the police. Unfortunately, one of my men has been arrested and certain things are recovered, which my men should have burned. I sensed that the police could raid my house tonight. Therefore, I was packing my bag and was ready to escape. I have also positioned an accomplice on the road to warn me of any danger. At that very moment, the phone rings and Gerard shouts, The time has come to leave this place forever. Police can reach here anytime. You can come with me in my car. He fools the intruder to believe him by saying, If you feel that I am lying, you can kill me in the car. The intruder doubts Gerard's story. So, Gerard asks him to peep out through the door of the garage to see the police for himself. In fact, the door is that of a cupboard. As the intruder bends forward, Gerard pushes him inside the cupboard and locks it. The intruder rattles the door from inside and shouts, Let me out of here! Gerard calls the sergeant in order to hand over the intruder to the police.